सर जब आप कोई भी जानवर परचेज करते हैं तो किस चीज़ को मद्देनजर रख के परचेज करते हैं? हम लोग तो देखते हैं कि जानवर प्योर हो, उसके अडर के ट्रेट्स देखे जाते हैं, उसका स्टेचर देखा जाता है, कद काट, उसके फिर रंप एंगल आप देखते हैं, फिर उसका डेयरी स्ट्रेंथ कैसी है, चेस्ट उसकी वाइड होनी चाहिए, उसके जो है ना, क्योंकि रेस्पिरेटरी इश्यूज इन जानवरों को आते हैं, तो नथने उसके जो है ना वो वाइड एंड ओपन हो ताकि जानवर को सांस लेने में कोई दुश्वारी ना हो, लेग्स इसकी स्ट्रेट हो जानवर की पिछली लेग्स, ताकि उसका जो टांगों के ऊपर लोड है उसकी वजह से इनको एक लेमनेस का इशू आता है, वैसे भी इनका जो है ना फुट एंगल का इशू आ जाता है, हॉक इन हॉक आउट। तो ये चीज़ें देखी जाती हैं क्योंकि ये सारी चीज़ें इन जानवरों के ऊपर थोड़ा सा भी कोई स्ट्रेस आता है किसी भी एंगल से, तो सबसे पहला फ़र्क प्रोडक्शन पे आना है, दूसरा फ़र्क इनकी जो है ना वो फर्टिलिटी पे आना है। तो ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। थोड़ा सा जानवर की केयर में फ़र्क आ गया तो उसने आपके 45-50 लीटर 45 से 50 जानवर प्रोडक्शन पे है, आधा लीटर का फ़र्क भी डालें तो अच्छा खासा फ़र्क आ जाता है।